السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وقل جاء الحق وزاق الباطل ان الباطل کان زہوقا صدق اللہ العظیم. جناب محترم امیر العظیم صاحب، جناب میاں محمد اسلم صاحب، جناب ڈاکٹر عطاء الرحمان صاحب، جناب ڈاکٹر اسامہ رضی صاحب، جناب جاوید قصوری صاحب، جناب پروفیسر محمد ابراہیم صاحب، ذمہ داران جماعت اور میرے نہایت ہی قابل احترام بھائیوں اور بہت ہی عزیز نوجوانوں، میری عزت ماب اور ہم سب کے لیے قابل احترام ہماری بہنوں بیٹیوں، میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں. حق دو عوام دھرنا الحمدللہ آج یہ دوسرا جمعہ ہے، 8 دن کی تکمیل ہو رہی ہے. آپ 192 گھنٹوں سے یہاں موجود ہیں. میں راولپنڈی اسلام آباد کی قیادت اور ذمہ داران، کارکنان اور عوام، تاجر برادری اور اس دھرنے کے قرب و جوار میں بزنس کمیونٹی، ہوٹلز، دکانداران اور مارکیٹ کے لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں. میں خیبر پختونخوا پنجاب کے وسطی، شمالی اور جنوبی صوبوں کے عمرا اور ان کی ضلع اور تمام ٹیم کا شکریہ ادا کرتا ہوں. سندھ کراچی سے، بلوچستان آزاد کشمیر، گلگت بلتستان سے الحمدللہ شرکا، نوجوان خواتین اور کارکنان اور سیاسی ذہن رکھنے والے لوگ ایک بڑی تعداد میں مسلسل یہاں شریک ہے. یہ دھرنوں کی تاریخ کا ایک منفرد باب ہے کہ یہاں نہ حوصلہ ٹوٹ رہا ہے، نہ جذبے مان پڑ رہے ہیں، نہ حاضری میں کمی ہو رہی ہے. ہر آنے والا لمحہ پوری قوم، پوری ملت پاکستان کے ہر طبقے کو اپنے ساتھ لے کے چل رہا ہے. آپ کی استقامت، آپ کا جذبہ، آپ کی سنجیدگی اور آپ کا یہ عوامی قومی ایجنڈا حقیقت میں آپ کی طاقت ہے. کوئی آپ کے سامنے نہیں کھڑا رہ سکتا. آپ کے مطالبے میں دلیل ہے اور طاقت ہے. آج مجاہد کبیر اسماعیل ہانیہ کی شہادت پر حافظ نعیم الرحمان صاحب قطر تشریف لے گئے اور یہ اتنا بڑا سانحہ
جو پورے عالم اسلام کے لیے ایک بڑے صدمے کا باعث ہے۔ لیکن یہی موقع تھا مولانا سید ابو العلا مودودی رحمت اللہ علیہ کی تحریک جماعت اسلامی کے امیر اس موقع پہ قطر تشریف لے جاتے، اور ایک ایسا موقع کہ جہاں دنیا بھر سے اسلامی تحریکوں کی قیادت جمع ہو رہی ہے، اور اس حادثے کے بعد یہ ناگزیر تھا کہ فلسطینیوں کے ساتھ یکجہتی کا اظہار ہو، عالم اسلام کے خلاف تفرقے کی سازش کو ناکام بنایا جائے، اور فلسطین کی آمد صہیونیت کی مخالفت میں اٹھنے والی آواز اور پشتی بانی کو خاموش کرانے کی ہر سازش کو ناکام بنایا جائے۔ اور آج ایران کے بعد قطر میں عظیم الشان تاریخ ساز جنازے نے ثابت کر دیا ہے کہ اسماعیل ہانیہ شہید، جس نے ساری زندگی جدوجہد میں، مزاحمت میں، آزادی کی تحریک میں اور ہر مرحلے پہ پوری جرات سے اپنا کردار ادا کیا، اپنے خاندان کے لوگ شہید کروائے، خود شہید ہو گئے، انشاءاللہ یہ پاکیزہ خون ملت کو متحد کرے گا، امت کو متحد کرے گا، اور حکمران جو خواب غفلت میں ہے، مجرمانہ خاموشی میں ہے، بزدلی کے راستے میں ہے، انہیں احساس ہوگا کہ صہیونیت، امریکیت، اسرائیلیت، ہندو توا کے مقابلے میں عالم اسلام کے پاس اتحاد کے سوا کوئی چارہ نہیں ہے۔ پاکستان ایٹمی صلاحیت رکھتا ہے، پاکستان سے بڑی توقعات ہیں، پاکستان کی ضرورت ہے کہ حکمرانوں تماشے بند کرو، خام خواہ کے دعوے بند کرو، پارلیمنٹ کا اجلاس بلاؤ، کشمیر پہ، فلسطین پہ بیرونی دہشت گردی کے مقابلے میں قومی اتفاق رائے کا راستہ اختیار کرو۔ ہم بلوچستان اسمبلی میں اسماعیل ہانیہ کی قرارداد آنے پہ خوش آمدید کہتے، پارلیمنٹ، سندھ اسمبلی، پنجاب اسمبلی، خیبر پختونخوا اسمبلی اپنے اجلاسات میں یہ قرارداد لے کر آئے، اور پاکستان کے عوام کے جذبات کے ترجمان بنے۔ میرے دوستو، میں اس موقع پہ بنگلہ دیش میں جماعت اسلامی پر اثر نو پابندی کی مذمت کرتا ہوں، میں مقبوضہ کشمیر میں جماعت اسلامی پہ قدغنوں کی مذمت کرتا ہوں، اور یہ جمہوریت کشی ہے، یہ انسانوں کے
हकूक को दबाने का अमल है, लेकिन इस्लाम का नजरिया, कुरान और सुन्नत का नजरिया कभी नहीं दबाया जा सकता। ये दावत, ये पैगाम, अल्लाह की हाकमियत का पैगाम इंशाल्लाह अपनी मंजिल की तरफ बढ़ता रहेगा। हम बांग्लादेश, हम कश्मीर के लोगों के साथ अपनी मोहब्बत और वादत का इजहार करते हैं। मेरे दोस्तों, कराची में, लाहौर में, पिशावर में शदीद बारिशों से बड़े नुकसानात हुए। हमें मुतासरीन से हमदर्दी है, लेकिन इससे हुक्मरान बेनकाब हुए, सूबाई हुकूमतें बेनकाब हुई, सूबाई बल्दियाती अदारे बेनकाब हुए। हम मुसलसल कहते हैं शहरी हकूक के लिए बाख्तियार बल्दियाती निजाम नागुजीर है, और हम दहशतगर्दी के वाकयात की भी मुजम्मत करते। हम अमन चाहते, लेकिन हुक्मरानों, अमन उस वक्त आएगा आइन वाला दस्तो, अदलिया आजाद हो, कानून की परमारवाई हो, इंसाफ का निजाम हो। सिर्फ फौजी ताकत से, रियासती ताकत से, बंदूक की गोली से ना अमन आएगा ना इस्तेकाम आएगा। पाकिस्तान के आवाम के जज्बात को समझो, कौमी इबादत का रास्ता अख्तियार करो। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, धरने के लिए मुज़ाकरात हुए, लेकिन आप जानते हैं ये हुकूमतें कभी भी संजीदा नहीं होती। इन्हें आवाम के दुख दर्द का कभी एहसास नहीं होता। ये पॉपुलर वेव की बुनियाद पे, एस्टेब्लिशमेंट के दहलीज पर सजदारेजी करके इक्तदार के मनसब पर पहुंचते हैं, लेकिन इक्तदार के नशे में हमेशा आवाम को भूल जाते हैं, और आवाम ही इस सबतर सूरत हाल से दो चार होती है। ये वजीर आजम क्या, ये वजरा क्या, इनकी रवायती बेबुकत अपनी साख को बर्बाद करने वाला मौकफ ही पाकिस्तान के लिए अजाब बन गया है। मैं इनसे कहना चाहता हूं, आवाम बिजली के बिलों में हकीकी कीमत की अदायगी के लिए तैयार है, पेट्रोल की कीमतें कम की है, लेकिन हकीकत में ये कीमतें उस सतह पर आए जो जिसकी लागत है। तनख्वाहदार तबका अजाफी टैक्स से जुल्म का शिकार है, पेंशनर्स परेशान है, अजाफी टैक्स खत्म करना होगा। आईपीपीस, नजरेसानी, प्राजे कार्डेट करना होगा। अब आवाम
अशराफिया, बिगड़ा अशराफिया, अय्याश अशराफिया की ये अय्याशियां बर्दाश्त करने को तैयार नहीं। हमने मुजाकराती मीट की मीटिंग में भी वज़रा से सेक्रेटरी से कहा कि एक बात सुन लो, अब लोग बेदार हैं, तुम्हारी अय्याशी मुफ्तखोरी को नहीं बर्दाश्त कर सकते, नहीं सुनोगे, आवाम के गुस्से का शिकार बनोगे। मेरे दोस्तों, गैर तरक्याती अखराजात कम करना होंगे। ये IPPs 10 सालों में 3,848 अरब रुपए हड़प कर गए और 2025 तक 2,100 अरब की अदायगी का प्रोग्राम बन चुका है। हकीकत में ये मंसूबे नाकस है, नाकारा है, आवाम दुश्मन है, कौमी मईशत के लिए जहर कातिल है और हम समझते हैं इसके मंसूबा साज, इसके हिस्सादारान हर दौर के हुक्मरान, सिविल अफसरान ये आवाम के भी दुश्मन है, कौमी मईशत के भी दुश्मन है, इन्हें कटहरे में आना होगा। सदर आसिफ जरदारी साहब फरमा रहे हैं कि फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान कॉमर्स एंड कमर्शियल इंडस्ट्रीज का पैनल बनना चाहिए। जरदारी साहब, शहबाज शरीफ साहब, अब ये लॉलीपॉप नहीं चल सकते। पाकिस्तान के आवाम अच्छी तरह समझते हैं हुक्मरान चालबाज हैं, हुक्मरानों के पास मनपी प्रोपेगंडे की ताकत होती है, हुक्मरान मीडिया पर बैठे अफराद के जरिए लोगों में बेदिली गलत फहमियां पैदा करते हैं। लेकिन ये धरना ना धमकियों से खत्म होगा, ना तुम्हारी चालबाजियों से खत्म होगा। इस चक्कर में न पड़ो, मुल्क को अनार्की की तरफ मत धकेलो, पाकिस्तान को फसाद की तरफ मत ले जाओ। जमात इस्लामी का धरना, हाफिज नईम और रहमान का एजेंडा तो इस कौम को मुत्तहिद करना है, गरीबों को सहारा देना है, जवानों की उम्मीद बनना है। इंशाल्लाह आप देखेंगे ये धरना भी जारी रहेगा, हुक्मरानों की जेदाना हट धर्मी और अकड़ भी टूटेगी और आप सुरखरू होके पाकिस्तान के आवाम में जाएंगे। और आज कोई ये समझता है जमात इस्लामी पर दबाव आएगा? हमने PDM की शमूलियत के लिए दबाव को रद्द किया, अदम एतमाद की तहरीक पे आसिफ जरदारी साहब
शहबाज शरीफ साहब को बार बार कहा इस काम में मत पड़ो, हम उस वक्त भी दबाव में नहीं आए, हमारा मौकफ है इत्तेहाद नहीं, जमात इस्लामी अपने प्लेटफॉर्म से आगे बढ़ेगी, हम किरदार, हम खिदमत, हम वीएन, पाकिस्तान में बाबरकत इस्लामी इनकलाब की अजमत के साथ आगे बढ़ेंगे। जनाबे शहबाज शरीफ साहब, हमने तो आपकी सेहत के लिए हाफिज नईम साहब ने दुआ कराई, ये अजब तमाशा है, सेहत में आने के बाद फिर आप बहकी बहकी बातें कर रहे हैं। जनाबे शहबाज शरीफ साहब, हम सियासत करने नहीं आए, हम पार्टी एजेंडे के तहत नहीं आए, हम लोगों के जज्बात के तर्जमान बन के आए, इसलिए मैं शहबाज शरीफ साहब से कहता हूं, ये रवैया ना अपनाओ। इसी रवश ने माजी के हुक्मरानों को रुसवा किया, दीवार से लगाया, और आज भी ये रवश बड़ी तबाही की तरफ ले जाएगी। मैं तो ये कहना चाहता हूं, घर से कुछ ख्वाबों से मिलने के लिए निकले थे, क्या खबर थी जिंदगी से सामना हो जाएगा। इस धरने ने आवाम को बेदार किया है, उम्मीद और हौसला दिया है। अमीरे जमात हाफिज नईमुर रहमान ने मुजामती, जमहूरी, आवामी, बाबरकत इस्लामी इनकलाब के वीएन के साथ पूरी कौम को एक नया वलवला और एक नया जोश दिया है। मैं धरने के शुरका से, जवानों से कहता हूं, किसी की बात मत सुनो, आपको स्टेज से अमीरे जमात की हदायत और रहनुमाई से जो भी पैगाम मिलता है वही आपका पैगाम है, वही आपका लायामल है। कल इंशाल्लाह इस्माइल हानिया शहीद की अपील पर फलस्तीन के असीरों से यकजहती के लिए मरी रोड पे अजीम उशान मार्च होगा। ये मार्च इस्माइल आनिया की शहादत के बाद रावलपिंडी में अजीम गैबाना नमाज जनाजा से बड़ा मार्च होगा। 5 फरवरी को इंशाल्लाह, 5 अगस्त को इंशाल्लाह इसी धरने में कश्मीरी कयादत भी आएगी, वो कश्मीरी अवाम जिन्होंने अपने मसले के हल के लिए जुर्रत का मुजाहरा किया। हम इंशाल्लाह कश्मीर से भी यकजहती का इजहार करेंगे। मैं अपनी बात को समेटते हुए ये कहना चाहता हूं, धरने के शुरका क्यों मुतमिन है, अपने घरों, अपने बाल बच्चों, अपने आराम को क्यों छोड़ के आए, अपने लिए ये पुरमुशक्कत
रास्ता क्यों अख्तियार किया है? धरने के हर शरीक पर एतमाद है कि मैं अल्लाह की बंदगी बजा ला रहा हूं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अतात और इत्तबा कर रहा हूं। हमें यकीन है हम अल्लाह की मखलूक की खिदमत के लिए आए हैं। इंशाल्लाह ये बाबरकत इस्लामी इनकलाब भी आएगा, ये धरना भी जारी रहेगा। कोई ताकत रियासती ताकत से हमें इस रास्ते से नहीं हटा सकती। अभी तो धरने कराची, पिशावर, लाहौर और क्वेटा में भी जाएंगे। ये तहरीक पूरे मुल्क में जोर पकड़ेगी। इंशाल्लाह फतह आपका मुकद्दर बनेगी, कामयाबी आपके कदम चूमेगी। इंशाल्लाह अजमत और वकार आपकी किस्मत बनेगा। वाखरु दावाना अनिलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। इंतजार की घड़ियां खत्म हुआ चाहती हैं। जनाबे डॉक्टर खालिद महमूद साहब जमात इस्लामी आज़ाद कश्मीर के साबिक अमीर धरने में तशरीफ लाए हैं, मैं आप सब की तरफ से उन्हें खुश आमदेद कहता हूं। आपका धरना ओवरसीज पाकिस्तानियों की उम्मीदों का मरकज बन रहा है। जर्मनी से मारूफ सनतकार जनाब मियां आशिक हुसैन साहब आपके धरने में शरीक हैं, आप सब तालियों से उनका इस्तकबाल कीजिए। मैं दावत दे रहा हूं जनाब हाफिज लईक अहमद साहब को, वो तशरीफ लाएं और एक इनकलाबी और दिलों को जला बख्शने वाला तराना सुनाएं। जनाब हाफिज लईक अहमद साहब इंशाल्लाह पाकिस्तान में अगर कोई जमात ये जालमों से टकरा सकती है तो वो सिर्फ जमात इस्लामी है। आपने मेरे साथ मिलके पढ़ना है। जालिम से टकरा सकती है, जुल्म का दौर मिटा सकती है। जालिम से टकरा सकती है, जुल्म का दौर मिटा सकती है। जो तब्दीली ला सकती है, जो तब्दीली ला सकती है, सिर्फ जमात इस्लामी है। जालिम से टकरा सकती है, जुल्म का दौर